नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल प्रॉफिट स्टडी में। तो फाइनली साथियों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे ग्रुप डी नई भर्ती 2025 के अंतर्गत जो 32,000 शॉर्ट नोटिस यहां पे जारी हुआ है और जो ITI क्वालिफिकेशन को रेलवे बोर्ड की तरफ से हटाया गया है, उसको लेकर सबसे बड़ी अपडेट अभी ये आ रही है कि AIRF के चेयरमैन, जो ऑल इंडिया रेलवेमैन फेडरेशन के चेयरमैन शिव गोपाल मिश्रा जी जो है वो ITI लागू करने के लिए यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे को पत्र लिखे हैं और इसके साथ साथ उसी पत्र में आपका इंक्लूड किया गया है कि भर्ती को बढ़ाकर 1 लाख तक किया जाए, क्योंकि 1.5 पर था 1.5 लाख ऐसा वैकेंसी है जो सेफ्टी कैटेगरी के अंतर्गत ग्रुप डी में खाली है। और इसको लेकर अभी सबसे बड़ा अपडेट AIRF की तरफ से आ रहा है। क्या लेटर में लिखा गया है, क्या मेंशन किया गया है। हालांकि एक्ट अप्रेंटिसशिप के मुद्दे को भी उस लेटर में इंक्लूड किया गया है जो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे अर्थात रेलवे मंत्री जी के पास गया है। संपूर्ण जानकारी आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं और सबसे बड़ी बात यह है ITI छात्रों के लिए कि अब आपका AIRF के महामंत्री शिव गोपाल मिश्रा जी का भी साथ ITI और एक्ट अप्रेंटिस कैंडिडेट को मिलना शुरू हो गया है। हालांकि एक्ट अप्रेंटिस कैंडिडेट को तो पहले से ही आपका AIRF के महामंत्री जी का साथ मिल रहा था, परंतु अब यहां पे ITI कैंडिडेट को भी AIRF का साथ मिलना शुरू हो गया है। संपूर्ण जानकारी आज के इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। इससे पहले जितने कैंडिडेट चैनल पर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब नहीं किए, फटाफट करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा रेलवे भर्ती की पल पल की अपडेट के लिए। रेलवे की किसी भी भर्ती के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आज की इस वीडियो में आप लोगों के लिए बेस्ट बुक लेके आए जो आपका किरण पब्लिकेशन की तरफ से रिलीज किया गया है, रेलवे ऑल एग्जाम मैथमेटिक्स करके, जिसमें आपका चैप्टर वाइज टाइप बाय सॉल्व पेपर देखने को मिलेंगे। 10,000 से ज्यादा इसमें प्रीवियस ईयर प्रश्न देखने को मिलेंगे। इसके साथ साथ सेम आपका किरण पब्लिकेशन की तरफ से रीजनिंग रेलवे ऑल एग्जाम करके यहाँ पे बुक जो है देखने को मिलता है, जिसमें आपका 8700 से ज्यादा प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर देखने को मिलता है। और सेम इसी प्रकार रेलवे ऑल एग्जाम किरण पब्लिकेशन की तरफ से सामान्य जानकारी, सामान्य विज्ञान चैप्टर वाइज प्रीवियस ईयर 3790 से भी ज्यादा सॉल्व पेपर मिलता है। और अगर आप स्पेशली ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हो तो ग्रुप डी की तरफ से जो प्रीवियस ईयर पेपर आया था 2022 में जो एग्जाम हुआ था का सारा आपका पोस्ट का प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर के साथ साथ 1 से लेकर 40 तक इसमें आपका सेट देखने को मिलता है। तो सभी बुक को खरीदने के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, नहीं तो नियरेस्ट बुक स्टोर पर जाकर इस बुक को परचेस कर सकते हो। साथियों, यहाँ पे AIRF के ऑफिशियल नोट पैड से देखिए, यहाँ पे AIRF ऑल इंडिया रेलवेमैन्स फेडरेशन और यहाँ पे देखिए आपका जो लेटर लिखा गया है, हॉनेबल मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे रेल भवन न्यू दिल्ली रिस्पेक्टेड सर में अगर इसमें बात करें तो जो आपका सब्जेक्टेड रखा गया है, तो जो आपका इंपॉर्टेंट इशू आ रहा है स्टाफ साइड से, वो आपका अपकमिंग जो बजट होगा 25-26 में, उस सभी इन चीजों के ऊपर भी डिस्कस करना चाहिए। और खासकर यहाँ पे बजट को लेकर भी यहाँ पे अपडेट जो आ रहा वो देखने को मिल रहा, ठीक है। हालांकि तमाम तरह का जो प्रॉब्लम है, क्योंकि देखिए AIRF का मतलब होता है ऑल इंडिया रेलवेमैन्स फेडरेशन, मतलब एक ऐसा संगठन जो रेलवे इंप्लॉय के हित में कार्य करे, रेलवे को किस प्रकार से सुगम तरीके से चलाना है उसके लिए कार्य करे। तो ही यहां पे अपडेट निकल के आ रहा है कि AIRF ने ITI छात्रों का भी साथ देना अब शुरू कर दिया है। अब देखिए यहां पे जो अपडेट है, देखिए इनके द्वारा अलग अलग मुद्दों पे बात किया गया है। मेडिकल फैसिलिटी पे बात किया गया है और बेसिक जम्मू कश्मीर जो रेल लिंक है उसके ऊपर बात किया गया है, ठीक है। और इसी बीच आपका यहाँ पे देखिए फिलिंग ऑफ वैकेंसी के लेकर यहाँ पे एक अपडेट आ रही है जो पॉइंट नंबर 6 में आपका मेंशन किया गया है। ये लेटर हम आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करा देंगे, वहां से भी आप जाके देख सकते हैं। तो सबसे, क्योंकि अब देखिए धीरे धीरे करके रेलवे बोर्ड को प्रेशराइज किया जा रहा है। और देखिए प्रेशराइज करने की बात नहीं है, कोई भी सरकारी तंत्र है जो यहाँ पे इंप्लॉय के ऊपर निर्भर करता है, तो जब तक वहां पे इंप्लॉय सुचारू रूप से नहीं रहेंगे तब तक कोई भी संस्था, कोई भी तंत्र सही से, कोई भी डिपार्टमेंट वर्क नहीं कर सकता है। तो बस मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे से यही अनुरोध किया जा रहा है, चाहे AIRF के महामंत्री हैं, चाहे हम लोग जो विद्यार्थीगण हैं, शिक्षकगण हैं, ट्विटर ट्रेंड करके यहाँ पे हम लोग उनको अवगत करा रहे कि भैया जो वैकेंसी है आप उनको भर दीजिए। और आपने जो वादा किया था 2019 में कि हम टेक्निकल पोस्ट के लिए ITI बंदे को ही हायर करेंगे, तो बस आप जो अपने वादा किए हैं बस उस वादे को आप अपने वादे को फिर से अमल करिए। बस इतना ही हम लोग चाहते हैं सभी, चाहे वो ITI शिक्षक हो गए, ITI छात्र हो गए, या फिर हमारा AIRF एसोसिएशन हो गया। देखिए क्या बोल रहे हैं AIRF के महामंत्री जी कि Your good self is well aware that there are more than 1 lakh vacancy in level 1 in safety category। यहाँ पे बोला जा रहा है कि 1 लाख से ज्यादा सेफ्टी कैटेगरी के अंतर्गत लेवल 1 की वैकेंसियां खाली है। And accordingly, General Manager of the Indian Railway has placed
देयर इंडेंट फॉर अप्रूवल ऑफ रेलवे बोर्ड। और जो रेलवे बोर्ड के जो भी अलग अलग क्षेत्र के जनरल मैनेजर हैं वो सभी वैकेंसी का इंडेंट जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के पास भेजे हैं अप्रूवल के लिए। ठीक है, इट इज क्विट अनफॉर्चुनेट दैट रेलवे बोर्ड हैज reduced the number to 32,000 विच इज टोटली इनसुफिशियंट। और यहाँ पे रेलवे बोर्ड ने क्या डिसाइड किया, रेलवे बोर्ड वैकेंसी को कम कर सिर्फ यहाँ पे 32,000 वैकेंसी भेजा है। पद जो है 1 लाख खाली है और वैकेंसी रेलवे बोर्ड इंट्रोड्यूस मतलब घटाकर 32,000 है। मतलब रेलवे के सभी जोन ने जितना डेटा खाली था उतना डेटा मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के पास भेजा, परंतु मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने क्या किया कि सिर्फ 32,000 वैकेंसी यहां पे निकाला है शॉर्ट नोटिस के माध्यम से। ठीक है, जो यहां पे कता भी पर्याप्त नहीं है पूरा रेलवे तंत्र को चलाने के लिए। और खासकर लेवल 1 में आपको पता है ट्रैक मेंटेनर जैसे पोस्ट आते हैं जो सबसे ज्यादा अहम भूमिका निभाते हैं रेलवे के परिचालन में। एंड the vacancy is such a large will एंगेज रेलवे सेफ्टी, जो रेलवे सेफ्टी के हित से यहां पे कतई भी संभव नहीं है। इसीलिए एआईआरएफ के महामंत्री जी आगे क्या बोल रहे हैं, हालांकि इसमें एक्ट अप्रेंटिस के कैंडिडेट के मुद्दे को भी यहां पे शामिल किया गया है। आईटीआई और एक्ट अप्रेंटिस क्वालिफिकेशन, देखिए साथियों बहुत बड़ा यहां पे एक पॉइंट अप मेंशन किया गया है कि आईटीआई और एक्ट अप्रेंटिस क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड फॉर टेक्निकल कैडर इन लेवल 1। मतलब आईटीआई का क्वालिफिकेशन रहना चाहिए टेक्निकल पोस्ट के लिए। ऐसा नहीं बोला जा रहा कि पूरा आप ग्रुप डी भर्ती में ही आईटीआई लागू कर दीजिए, जी नहीं, जो टेक्निकल पोस्ट है उस पर आईटीआई आपको रखना चाहिए। एंड हैज ऑल्सो बीन रिमूव्ड, और यहां पे आईटीआई का क्वालिफिकेशन को रिमूव कर दिया गया। आप लोगों ने देखा ना कि आईटीआई क्वालिफिकेशन को रिमूव करके 10वीं पास योग्यता रख दिया गया। देखिए 10वीं पास वाले छात्रों से हमें कोई ईर्ष्या नहीं है, ना ही कोई उनसे हमको जाति दुश्मनी है। बस जो रेलवे बोर्ड अपनी बातों को रखे थे आज से 5 साल पहले, बस उनकी बातों पर अमल करने के लिए यह सब किया जा रहा है। ठीक है, विच विल बी हार्म टू क्वार्टरली ऑफ वर्क एज वेल एज सेफ्टी रेलवे। ठीक है, तो यहां पे बोला जा रहा है कि अगर आईटीआई बंदे नहीं आएंगे तो बंदे तो हायर हो जाएंगे उनके जगह पर जो गुणवत्ता मिलना चाहिए, जो क्वालिटी मिलना चाहिए कार्य का, वो नहीं मिल पाएगा। इसीलिए एआईआरएफ ने यहां पे लेटर मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे को भेज दिया है कि भैया इस पे जो टेक्निकल पोस्ट है उस पर आईटीआई लागू किया जाए। अब वैकेंसी के बारे में क्या बोले हैं देखिए, एआईआरएफ देयरफॉर डिजर्व दैट all the vacancy in level 1 which are about 1 lakh should be filled immediately and ITI or act apprentice qualification be restored for technical कैडर। ठीक है, तो ये यहां पे एआईआरएफ बोल रहे हैं कि एआईआरएफ की तरफ से कम 1 लाख वैकेंसी आपको रिलीज करना चाहिए और 1 लाख वैकेंसी पर यहां पे ग्रुप डी में लेवल 1 पे आना चाहिए। और इसके साथ साथ जो आईटीआई का यहां पे जो क्वालिफिकेशन को आप हटाए हैं उसको फिर से रीस्टोर आप कर लीजिए, ताकि आने वाला रेलवे का जो भी भविष्य है उसको यहां पे बचाया जा सके, भविष्य को सिक्योर किया जा सके, रेलवे दुर्घटना को कम किया जा सके। क्योंकि टेक्निकल पोस्ट पे अगर टेक्निकल बंदे रहेंगे तो बहुत कम ऐसा उम्मीद रहता है कि रेलवे दुर्घटना ग्रसित हो। ठीक है, बाकी यहां पे एआईआरएफ का जो भी रिसीवर अनफॉर्चुनेटली है वो यहाँ पे देखने को मिला। देखिए आपको ऑफिशियली शिव गोपाल मिश्रा जी का जो जनरल सेक्रेटरी हैं उनका यहाँ पे साइन देखने को मिलेगा। और ये लेटर कहाँ गया देखिए, कॉपी टू सीआरबी सीईओ रेलवे बोर्ड के पास सीधा गया है और बोला गया है कि फॉर नेसेसरी एक्शन प्लीज, मतलब इस पर जरूर से जरूर त्वरित कार्रवाई करने के लिए। ठीक है, उसके बाद मेंबर फाइनेंस के पास भी गया है, जो नेसेसरी एक्शन बोला गया है, डीजीएचआर के पास गया है, पीईडी-आईआर के पास गया है और जनरल सेक्रेटरी ऑल एफिडेट यूनियन फॉर इंफॉर्मेशन। तो ये सभी के पास ये लेटर को फॉरवर्ड किया गया है। अब आप ही सोचिए कि एआईआरएफ ने जब यहाँ पे अपने लेटर पैड से मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे को वैकेंसी को लेकर अवगत कराया है, क्वालिफिकेशन को लेकर अवगत कराया है, तो जरूर से जरूर मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे, रेलवे मंत्रालय, रेलवे मंत्री जी इस बात को समझेंगे और जो युवाओं का पीड़ा है उसको समझेंगे। 2 साल टेक्निकल डिग्री लेने के बाद रेलवे मंत्रालय ने यहाँ पे आईटीआई को हटा दिया गया है, उसका भी पीड़ा समझेंगे। और उम्मीद है कि आईटीआई लागू करने के साथ साथ वैकेंसी को भी 1 लाख तक ले जाने का जो एआईआरएफ का डिमांड है वो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से जरूर पूरा किया जाएगा। आज के लिए इतना ही साथियों, फिर से मिलेंगे आपसे नई भर्ती नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।